हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। सो आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि कैसे आप घर पर ही हेयर सैलून जैसा ब्लो ड्राई कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इसके लिए आपको चाहिए होगा हेयर ड्रायर, आपको क्लिप क्लचर चाहिए होगा और हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रे चाहिए होगा। देन एक सीरम चाहिए होगा, पैडल ब्रश चाहिए होगा। ये मेरे ऐसे बाल लग रहे हैं जो कि बिफोर हैं, तो हम इसको सबसे पहले कॉम्ब कर लेंगे जिससे कि इनमें एक भी नोट्स ना रहे और हमारे बाल एकदम सही हो जाए, नॉट फ्री रहें। तो हम हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रे कर लेंगे हर जगह अपने बालों पे। देन उसको कॉम्ब कर लेंगे जिससे कि जो हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रे है हमारे पूरे बालों पर अच्छी तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। देन हम सेक्शन वाइज अपने बालों को कर लेंगे। उसमें से एक सेक्शन निकाल के उसको स्टार्ट करेंगे ब्लो ड्राई करना। उसमें क्या करना है, पैडल ब्रश को हमेशा जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ वैसे ही रखना है कि उसको बालों के अंदर से करना है जिससे कि आपके बालों में वॉल्यूम आएगी, और उसको एक टर्न देके देन ब्लो ड्राई करते हुए नीचे लेके आइए जिससे कि आपके बाल स्ट्रेट रहेंगे, ब्लो ड्राई रहेंगे और अच्छे से एक वॉल्यूम भी आएगा और जो फ्रिजीनेस है वो भी टेम्ड हो जाएगा। तो ऐसे ही मैं सेक्शन वाइज करते जाइए अपने सारे बालों में, जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ सेम ऐसे ही आपको करना है। और मेक श्योर अगर जैसे एक सेक्शन पे अगर एक बार में ब्लो ड्राई नहीं हो पा रहा है तो उस पर 2-3 बार कर सकते हैं। तो ये आपकी बालों पे है कि कितना आपको करना है, और मेक श्योर कि आप छोटे छोटे सेक्शंस लें। और जो मेरे क्राउन एरिया है यहाँ पे मेरे बैंग्स हैं, तो यहाँ पे मैं इस तरीके से कर रही हूँ और दिस इज़ द डन। तो ये हो गया मेरा फिनिश। एंड देन हम उसके बाद अपने हेयर्स पे लगाएंगे हेयर सीरम जिससे कि हमारे बाल फ्रिजीनेस ना रहे, उसमें ड्राइनेस ना आए। तो दिस इज़ माई बिफोर एंड आफ्टर लुक, जो कि आप क्लियरली देख सकते हैं कितना डिफरेंस है और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहे हैं ये। और ये आप घर पे ही अचीव कर सकते हैं। दिस इज़ द प्रेटी मच अबाउट दिस वीडियो। आई रियली होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और मुझे फॉलो करना मेरे चैनल पे। तो मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय।